start with oral pathology, IBQs. Okay, so first, can anyone diagnose this, identify this? बता सकते हो क्या है ये? Retention. Mandibular torus. Mandibular tori. Okay, this is mandibular tori. Fine. So what is mandibular tori? It is also known as torus mandibularis. Okay. Is a bony growth in the mandible. So see, it is the bony growth in the mandible. Okay, is a bony growth in the mandible along the surface nearest to the tongue. So tongue ke aaspaas mein hota hai. Mandibular tori are usually present near the premolar area. Okay, so premolar, see this premolar area. So mandibular tori tongue ke aaspaas hota hai. Fir premolar area. Okay, above the location of the mylohyoid muscle. In 90% of the cases, there is a torus on both the left and right side. Okay, तो 90% cases both sides में होता है. तो देखो यहाँ पे दोनों side में है कि नहीं? दोनों side पे है ना? तो in 90% of the cases, the tori are on the both sides. Okay, so this is known as mandibular tori. Next, ये क्या है? बताओ. Torus palatinus. Yes, torus. Palatinus. This is a torus of the palatine. Okay, palate bone. Okay, so this is also known as palatal tori. It is less than 2 cm. Okay, heart palate में होता है. Is present on the midline of the heart palate. देखो, midline पे है ना ये. Midline है heart palate का. ठीक है. It may extend to soft palate also, but midline of the heart palate most common. ठीक है. So the tori may complicate the fabrication of denture. देखो, कोई जो denture पहनने वाला है. He is edentulous patient. Socho, there is an edentulous patient. He does not have any teeth. Now he need to make a denture. So will not it harm the retention of the denture? This one, it will harm the retention. Then we need to remove it. Okay, surgically we can remove this. Surgery can be done to reduce the amount of bone presence. So surgically we reduce it. I'll show you how to reduce. How do we reduce? Okay, osteotome वगैरह use करते हैं. तो अल्सर्स भी हो जाते हैं कभी कभी यहाँ पे, क्योंकि पैलेटल टोरी यूजुअली क्लिनिकल फाइंडिंग और विथ नो ट्रीटमेंट नेसेसरी. अगर पेशेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं दे रहा है तो उसको वैसे ही रहने देने से कोई प्रॉब्लम नहीं है. इट इज पॉसिबल फॉर अल्सर टू फॉर्म ऑन द एरिया ऑफ द टोरी ड्यू टू रिपीटेड ट्रोमा. तो कुछ कुछ चीजें लगते रहेगा वहां पे, तो ट्रोमा हो सकता है, उसके कारण अल्सर हो सकता है. ठीक है. तो ये बोला है मैंने इडेंटुलस पेशेंट में, अगर पोस्टीरियर सील ऑफ द डेंचर पोस्टीरियर तक चला गया, जैसे पीपीएस एरिया पर चला गया, तो इट विल अफेक्ट द सील ऑफ द डेंचर, राइट? सो देन वी नीड टू रिमूव इट. ओके, सो दिस इज द वे वी रिमूव, एक्सिशन ऑफ टोरस. ठीक है. तो वी यूज द डॉक्टर यूजेस ड्रिल्स यूज करते हैं, ऑस्टियोटोम यूज करते हैं और फाइल्स. ओके, ड्रिल्स, ऑस्टियोटोम क्या करते हैं? ऑस्टियोटोम ब्रेकिंग द बोन. ओके, फाइल्स यूज करते हैं, फाइल्स फॉर मतलब उसको स्मूदनिंग करने के लिए. ठीक है. फाइन, दिस इज द वे वी रिमूव द टोरस. ओके, व्हाट इज दिस? दिस वन मेजियोडेंस. यस, वेरी गुड. मेजियोडेंस इज ए सुपर न्यूमररी टीथ. व्हाट डज सुपर न्यूमररी टीथ मींस? एक्स्ट्रा टीथ. ओके, एक्स्ट्रा टीथ. These are like this has come in the exam, I think, previous year or before that year. Okay, so mesiodens is a supernumerary teeth present in the midline between two central incisors. Do central incisor ke beech mein hota hai. Okay, this is a supernumerary teeth. Okay, it usually result in oral problems such as malocclusion or food impaction, poor aesthetics. Poor aesthetics is the more common problem. Okay, inko patient ko like they have some this thing na. इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स रहता है ड्यू टू दिस चीट. ओके, तो पूर एस्थेटिक ऑफन दे अंडरगो ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट. पहले इसको एक्सट्रैक्शन करना पड़ता है. छोटा सा दांत होता है ये, देखो जब एक्सट्रैक्ट करोगे एकदम छोटा सा दांत है, रूट भी बहुत छोटा होता है. ठीक है. देन आफ्टर एक्सट्रैक्शन यू कैन गो फॉर ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट. ये दांत को एक साथ जोड़ सकते हैं नहीं, मतलब अलाइनमेंट ला सकते हैं. व्हाट इज दिस? म्यूकोसिल. टाइप ऑफ म्यूकोसिल, इट इज रेनुला. ओके,
So what is renula? Renula is a fluid collection or cyst that forms in the mouth under the tongue. So under the tongue है कि नहीं ये, ठीक है? It is filled with saliva. Okay? यहाँ पे ये important है. Saliva should drain from the glands directly into the mouth. What should happen normally? The saliva from the salivary glands should drain directly into the mouth. But what happens in one of this gland? If one of this gland is damaged, then the if one of the salivary gland is damaged, then the saliva leaks out into the tissues. Okay, so tissue mein leak ho jata. Instead of coming to the mouth, it leaks into the tissues and forms a bubble. Bubble, jaise yaha pe bubble form hua hai, aise bubble form ho jata. When the saliva leaks into the tissues instead of coming to the mouth. Okay, so then this renula occurs. So renula, agar if it remains underneath the tongue, it is known as simple renula. Or if it comes to the neck, grows down to the neck, it is known as plunging renula. So simple renula kya hai? If it remains in the mouth. Okay, and plunging renula if it goes to the neck. Okay, ठीक है? So what is this? Anyone? Due to smoking? Smoker's palate. Another name? क्या होता है? क्या नाम है? पता है? निको निको से कुछ है? निकोटीना करा टाइप। निकोटीना क्या? स्मोकिंग करते हैं, एक्सेसिव हीट प्रोड्यूस होता है ना, उसके कारण इन्फ्लेमेशन हो जाता है यहाँ पे, ठीक है? आइटिस है, इसका मतलब इन्फ्लेमेशन, ठीक है? तो ड्यू टू एक्सेसिव हीट जो माउथ उसको टॉलरेट नहीं कर पाता है, देन व्हाट हैपेंस? दिस inflammation occurs. Okay, what is this? Talon's cusp. Yes, Talon's cusp. Kitne tarah ka Talon's cusp hota hai? How many types? No idea. Okay, Talon's cusp is a rare dental anomaly resulting in extra cusp or cusp-like, jo anterior tooth mein hota hai, theek hai? Located on the inside surface. तो अंदर की तरफ होता है, इनसाइड सरफेस ऑफ द अफेक्टेड टूथ. ओके, इट इज इट कैन बी सिंपली डिफाइंड एज हाइपरप्लेशिया ऑफ द सिंगुलम ऑफ एंटीरियर टूथ. तो हाइपरप्लेशिया ऑफ द सिंगुलम ऑफ एन एंटीरियर टूथ. ओके, ठीक है. हैटब एट ऑल क्लासिफाइड टेलोन्स कस्प इनटू मेजर टेलोन, माइनर टेलोन और ट्रेस टेलोन. इनका पिक्चर्स सीख लेना, ठीक है? शेफर्स या आपका बुक जो है पुरकिट, आई थिंक यू रीड पुरकिट, राइट? तो वहां पे देख लेना मेजर टेलोन, माइनर टेलोन और ट्रेस टेलोन. दिस आल्सो कम्स इन द एग्जाम. ओके, तो ये बड़ा है देखो, मेजर टेलोन, ठीक है? जैसे माइनर टेलोन. सो व्हाट इज द ट्रीटमेंट? फिशर सीलिंग, फिशर होने से फिशर सीलिंग करते हैं, कंपोजिट रेजिन रेस्टोरेंट, रिडक्शन ऑफ द कास्ट. एकदम छोटा सा होने से, देखो ये दांत है, एकदम छोटा सा है, सोचो तो इसको रिडक्शन कर देने से, थोड़ा ट्रिम कर देने से ठीक हो जाएगा. पल्पोटोमी कभी जरूरत पड़ता है, रूट कैनल भी जरूरत पड़ता है. एक्सट्रैक्शन ज्यादा अगर प्रॉब्लम दे रहा है, एक्सट्रैक्शन इन्फेक्शन कॉज कर दिया, तो एक्सट्रैक्शन भी जरूरत पड़ सकता है. ये क्या है? डेंस इवेजिनेटर्स. यस, डेंस इवेजिनेटर्स ऑल्सो नोन एज, व्हाट आर द अदर नेम? डेंसिन डेंटा. देखो ऑक्लूजल में एक ट्यूबरकल जैसा है ना, तो इसलिए ऑक्लूजल ट्यूबरकुलेटेड प्रीमोलर भी बोलते हैं. इवाजिनेटेड ओडोन्टोमा एंड ऑक्लूजल एनामेल पर्ल. ओके, ऑक्लूजल एनामेल पर्ल इसको बोलते हैं. तो क्या है ये? सम प्रीमोलर्स हैव अ प्रोजेक्टेड पोर्शन ऑफ द टूथ स्ट्रक्चर which is fragile. This kind, ये fragile है, ठीक है? ये टूट भी सकता है, और अगर इसमें the pulp inside the tooth may be infected and become necrotic or even result in the formation if the projected portion fractures. So ये अगर fracture हो गया, ठीक है? If the projected portion fractures, तो क्या हो सकता है? Pulp may be infected. Okay? Pulp may be infected.
may be infected and become necrotic. Okay, फिर क्या हो सकता है, result in the formation of abscess. Okay, abscess भी हो सकता है. ठीक है, ये treatment के बारे में है. तो this one, anyone can guess क्या है ये, कहाँ पे होता है, what is the name, name to this type of lesions? Meningitis. नहीं, meningitis में कहाँ होता है यार, meningitis में नहीं होता ऐसे. देखो इसको बोलते हैं punched out lesion. देखो ऐसे lesions है ना थोड़ा थोड़ा, इसको punched out lesion बोलते हैं. ठीक है, कहाँ पे होता है सुचंदा, पता है, oral पे तो पड़ा है. Multiple myeloma. हाँ, मल्टीपल माइलोमा, वेरी गुड, मल्टीपल माइलोमा. तो इसको मल्टीपल माइलोमा बोला जाता है. मल्टीपल माइलोमा डिटेल में हम पढ़ेंगे इन आवर ओरल, इन आवर मेडिसिन एंड इन पैथोलॉजी. ओके, मल्टीपल माइलोमा में इसको पंच आउट लेशन बोलते हैं. ओके, ये वेरी इंपॉर्टेंट इमेज है. ठीक है, और इसको रेनड्रॉप्स हिटिंग ए सरफेस एंड स्प्लैशिंग भी बोलते हैं. ये रेनड्रॉप्स जैसा दिखता है ना, छोटा छोटा ड्रॉप्स. ओके, raindrops hitting a surface and splashing. ठीक है, so this is multiple myeloma. This one, any guess? इसको hair on end appearance बोलते हैं. Hair on end appearance. देखो hair जैसा है ना, ऐसे हेयर, हेयर जैसा है स्कल के ऊपर, राइट, हेयर जैसा है, तो इसको हेयर ऑन अपेरेंस बोलते हैं. कोई गैस कर सकता है कहाँ पे पाया जाता है इसको, नीट एस्पिरेंस प्लीज. मेघा, एनी आइडिया? चलो मैं ही बोल देता हूँ, ये थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया में पाया जाता है. थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया. ओके, थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया में ये हेयर ऑन एंड पाया जाता है. ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, ये दांत को क्या बोलते हैं, ये कुछ ग्लोबुलर स्ट्रक्चर है ना, नॉर्मल अपेरेंस तो नहीं है दांत का. नॉर्मल ऐसा होता है क्या, प्राइमरी डेसिडियस मोलर नहीं होता है तो मलबरी मोलर्स, ग्लोबोडोंशिया, मलबरी मोलर्स तो यहाँ पे नहीं. मलबरी मोलर्स आई थिंक इफ आई एम नॉट मिस्टेकन सिफिलिस में होता है. ओके, दिस इज सिफिलिस में. हाँ, ग्लोबोडोंशिया. ओके, ग्लोबोडोंशिया, बल्बस एनलार्ज क्राउन ऑफ मोलर एंड प्राइमरी कैनाइन टीथ. ओके, ये देखो कैनाइन भी है, ग्लोबुलर सा स्ट्रक्चर, गोल सा है ना, गोल मोटोल है ये, इसको इसीलिए ग्लोबोडोंशिया बोलते हैं. ठीक है, देन टोरोडोंटिज्म, इसका तो मैंने वो करना भूल गया. तो टोरोडोंटिज्म इज अ कंडीशन फाउंड इन द मोलर टीथ of humans where the body of the tooth and pulse chamber is enlarged. So, देखो ये normal है hypotorodont, mesotorodont and hypertorodont. इसमें क्या होता है, pulse chamber is enlarged vertically at the expense of the root. देखो pulse chamber ये थोड़ा, ये normal है, ये थोड़ा सा ज्यादा हुआ, ये थोड़ा सा और ज्यादा हुआ और ये बहुत ज्यादा हो गया at the expense of root. Okay, तो इसको क्या बोलते हैं, torodontism. Can you name a syndrome जहाँ पे ये टोरोडोंटिज्म पाया जाता है? एनीवन? नीट एस्पिरेंस अगेंस अगेन, कैसा पढ़ाई चल रहा है तुम्हारा, अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, नहीं होगा ऐसे. क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में टोरोडोंटिज्म पाया जाता है. ठीक है, व्हाट इज दिस, ट्रेचर कोलिन सिंड्रोम. या ट्रेचर कोलिन सिंड्रोम, उस दिन भी मैंने बोला था ना, ट्रेचर्स कोलिन सिंड्रोम. ओके, तो इसमें क्या होता है, हाइपरटेलोरिज्म होता है, डाउनवर्ड स्लैंटिंग, मालफॉर्मेशन, पेरोडिक नोज, ये याद रखो. फिर डिस्प्लेशिया और एप्लेशिया ऑफ माइनर, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, हाइपोप्लेशिया ऑफ जायगोमेटिक बोन एंड मैक्सिला, इसमें मेलर बोन्स भी बोलते हैं इसको. ठीक है, हाइपोप्लेशिया होता है, हाइपोप्लेशिया ऑफ द मेलर बोन्स. ठीक है, फिर अंडर डेवलप, अंडर डेवलप मैंडिबल रहता है और हाइपरटेलोरिज्म. ओके, हाइपरटेलोरिज्म उस दिन बताया था कि नहीं, थोड़ा सा डिस्टेंस जब बढ़ जाता है दो ऑर्गन के बीच या दो कुछ आइस के बीच थोड़ा डिस्टेंस बढ़ गया तो उसको हाइपरटेलोरिज्म बोलते हैं. दिस ये कहाँ पे पाया जाता है, कौन सा, रिक्स्टनबर्ग. वाओ,
very nice. Reed, Stenberg, Stenberg. और इसको क्या बोलते हैं और एक नाम owl eye appearance. ओके ये तो बता ही दिया. कहाँ पे पाया जाता है, कौन सा डिजीज में? Hodgkin's lymphoma. Very good. Hodgkin's lymphoma. ठीक है, तो ये Hodgkin's lymphoma में पाया जाता है. Owl's eye appearance, Hodgkin lymphoma. यहाँ पे ये चीज याद रखने का है कि Hodgkin lymphoma में CD30 और CD15 पॉजिटिव होता है. CD मतलब cluster differentiation cell. We'll study in pathology. Okay, cluster differentiation cell. तो ये CD, बहुत सारा CD होता है, उसमें से CD30 पॉजिटिव और CD15 पॉजिटिव होता है. CD20 नेगेटिव और CD45 नेगेटिव होता है. ठीक है, ये दोनों चीज याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है. ये आपको गेस करने को बोलेगा, एग्जाम में देगा कि CD30 पॉजिटिव है, CD15 पॉजिटिव है और CD20 नेगेटिव है और CD45 नेगेटिव है, तो ये कौन सा डिजीज है. तो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि दिस इज Hodgkin lymphoma. तो ये जो रीड स्टेनबर्ग सेल्स है वो कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, थ्रू बायोमार्कर्स इन इम्यूनो हिस्टोकेमिस्ट्री. ओके, ये क्या है, ये क्या है और कहाँ पे पाया जाता है? ब्लू स्क्लेरा. कहाँ पे पाया जाता है, एक ऑप्शन बता दो. बहुत सारा जगह पे पाया जाता है पर एक में सुनना चाहता हूँ. ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा. यस, वेरी गुड. ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा. ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा का और एक नाम बताओ, पता है? ब्रिटल बोन सिंड्रोम. हाँ, मार्बल बोन डिजीज भी बोलते हैं, ब्रिटल बोन सिंड्रोम. एक एक लड़का का नाम बता सकते हो जो ही इज वेरी फेमस, एमिनेम का गाना गाता है, ही हैज ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा. उसको आयरन मैन भी बोलते हैं, आयरन मैन या समथिंग कुछ बोलते हैं, पता है? टीवी में कौन बनेगा करोड़पति में भी आया था वो. एनीवन रिमेंबर? कुछ स्पर्श शाह है क्या उसका नाम, यू हैव सीन एमिनेम का गाना गाता है, वो फोटो में डालना भूल गया यहाँ पे. तो ब्लू स्क्लेरा इज सीन इन ऑस्टियोजेनेसिस इम्परफेक्टा, ऑस्टियोपेट्रोसिस. ये सारा लिस्ट सीख लेना, ठीक है? पिटल रिकेट्स, टर्नर सिंड्रोम, पेजर्स डिजीज, मार्फन सिंड्रोम, एलर टर्नर सिंड्रोम, एज वेल एज इन नॉर्मल इन्फेंट. कुछ कुछ नॉर्मल इन्फेंट्स में भी पाया जाता है. तो ये दिस लिस्ट इज इम्पोर्टेंट एंड वी विल स्टडी ऑल दिस डिफेक्ट्स इन डिटेल इन आवर कमिंग क्लासेस. ओके, तो जब हम इंडिविजुअल चैप्टर्स पढ़ेंगे बोन का, फिर जेनेटिक्स का, तो ये सब डिटेल्स में पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है? दिस इज फोकल स्क्लेरोजिंग ऑस्टियोमायलाइटिस. ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, इंक्रीज एरिया ऑफ रेडियो डेंसिटी. देखो ये जो रूट है ना, इसके साइड में देखो इंक्रीज एरिया ऑफ रेडियो डेंसिटी हुआ है कि नहीं. ये तो सराउंडिंग एपाइसेस ऑफ नॉन वाइटल मैंडिबुलर फर्स्ट मोलर. ये देखो नॉन वाइटल है. नॉन वाइटल का मतलब क्या है, वाइटलिटी इज लॉस, क्योंकि यहाँ पे कुछ एब्सेस जैसा दिखाई दे रहा है हमको, तो ये नॉन वाइटल है. तो नॉन वाइटल के साथ में अगर हमको ये सब दिखाई देता है कि रेडियो डेंसिटी, तो इसको हम बोलते हैं फोकल स्क्लेरोजिंग ऑस्टियोमायलाइटिस. स्क्लेरोजिंग मतलब क्या है, ये इसको स्क्लेरोजिंग बोलते हैं, ऐसे हार्ट डिपोजिशन को स्क्लेरोजिंग बोलते हैं, और ये ऑस्टियोमायलाइटिस है. ओके, ये क्या है, सिंपल जोग्रेन सिंड्रोम. हाँ, जोग्रेन सिंड्रोम. और इसको क्या बोलते हैं, व्हाट टाइप ऑफ है, चेरी ब्लॉसम. जोग्रेन सिंड्रोम, चेरी ब्लॉसम. ओके, और नॉर्मल में क्या दिखते हैं हम, ये तो जोग्रेन सिंड्रोम हो गया. नॉर्मल में क्या कैसा दिखता है, ए लीफलेस ट्री. लीफलेस ट्री, उसका भी फोटो में दिखाऊंगा आने वाले पिक्चर्स में. ओके, तो दिस इज चेरी ब्लॉसम. ओके, चेरी ब्लॉसम ऐसा दिख रहा है कि नहीं, दिस इज चेरी ब्लॉसमिंग. शिलोंग में कोई आया है चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल में? आई थिंक अक्टूबर को होता है क्या, आई एम नॉट मिस्टेकन, अक्टूबर को होता है. तो चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल होता है, यू विल सी इफ यू कम टू शिलोंग इन दोस मंथ, अक्टूबर और अप्रैल, आई फॉरगॉट एक्चुअली, अक्टूबर मे बी, वट एवर इट इज. तो वहाँ पे आप देखना, जगह जगह पर, घर घर पे ऐसे चेरी ब्लॉसम करता है, ठीक है? तो ये चेरी ब्लॉसम देखो, इसका जो अपेयरेंस है चेरी ब्लॉसम की तरह है कि नहीं, ऐसे ही है ना.
इसको चेरी ब्लॉसम और जोगरेन सिंड्रोम बोलते हैं, ठीक है। तो ये देखो ब्रांचलेस ट्री ना, क्या ब्रांचलेस बोल रहा हूँ, लीफलेस ट्री। तो ये देखो लीफलेस ट्री लग रहा है कि नहीं, ये एक ट्री है, ठीक है, इसमें लीफ कुछ है क्या, कुछ नहीं है। तो दिस इज नॉर्मल सलाइवरी ग्लैंड, ओके, नॉर्मल सलाइवरी ग्लैंड इज लीफलेस ट्री, ओके, ट्री पैटर्न दिखाई देता है हमको सियालोग्राफी में, प्लीज रिमेम्बर दिस वन, ओके। ये है सलाइवरी ग्लैंड कैलकुलाई, ओके, जो स्टोन होता है ना, स्टोन होता है जिसको हम सियालो लिथियासिस बोलते हैं। तो दिस इज सलाइवरी ग्लैंड कैलकुलाई, ओके, दिस इज नॉर्मल सियालोग्राम। ये देखो मेन पैरोटिड डक्ट दिखाई दे रहा है यहाँ पे, फिर से देख लो, मैंने तो इसको मार्क कर दिया, गंदा कर दिया। देखो ये पैरोटिड डक्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है, और ये कैथेटर यूज करते हैं इसके लिए। आई विल टेल द टेक्निक व्हेन वी स्टडी सियालोग्राफी इन ओरल रेडियोलॉजी, देन आई विल टेल द टेक्निक हाउ टू डू। एक्चुअली आई एडेड द स्लाइड्स, देन आई थॉट कि ओवरबर्डन कर दूंगा आप सबको, तो लाइक व्हेन वी आई डू रेडियोलॉजी देन आई विल टीच यू हाउ दिस सियालोग्राफी इज डन, ओके। तो ये क्या है, मीजल्स कैसे हुआ भाई, अच्छे से देखो, ये क्या है, मलार बोल, नहीं ये कौन सा शेप दे रहा है, मैक्सिलरी साइनस, नहीं मैक्सिलरी साइनस तो है अंदर में है ना, बाहर में ये जो रैश है इसको क्या बोलते हैं, हाँ मलार रैश बोलते हैं, सही है, मलार रैश। एक बार फिर एग्जैक्ट आंसर मैं सुनना चाहता हूँ, मलार रैश एरिथ्रमा मल्टीफॉर्मे, एरिथ्रमा मल्टीफॉर्मे तो नहीं है ये, सिस्टेमिक लुपस एरिथ्रमा, राइट, सिस्टेमिक लुपस एरिथ्रमा। इसको ये देखो शेप क्या है, बटरफ्लाई, बटरफ्लाई है कि नहीं, लग रहा है बटरफ्लाई किसी एंगल से, नहीं लग रहा है, किसको नहीं लग रहा है बोलो, हाँ इसको बटरफ्लाई लेशन बोलते हैं, ठीक है, बटरफ्लाई लेशन, ओके। इट इज फाउंड इन सिस्टेमिक लुपस एरिथ्रमा, यहाँ पे एली सेल भी पाया जाता है, ये बटरफ्लाई रैश बोलते हैं, ठीक है, बटरफ्लाई, पूरा दुनिया बोल रहा है यार ये बटरफ्लाई रैश है, तुम बोलोगे नहीं है तो मैं नहीं मानूंगा, ऐसे नहीं चलेगा। तो व्हाट आर द अदर सिम्टम्स ऑफ सिस्टेमिक लुपस एरिथेमेटस, ये सेरोसाइटिस होता है, ये अदर लेशन, ये आप पढ़ लेना, एक न्यूमोनिक है इसका समथिंग, रुको क्या था, पीजी समथिंग, आई विल सेंड यू द न्यूमोनिक्स अगले क्लास जब, मैंने एक वीडियो बनाया है इस पे सिस्टेमिक लुपस एरिथेमेटस, पैथोलॉजी सेक्शन में जाओ आप इसका यूट्यूब में, आपको मिल जाएगा, एक वीडियो मिलेगा कम्प्लीटली ऑन सिस्टेमिक ल्यूपस एरिथेमेटस, ठीक है, तो वहाँ पे देख लेना, एक न्यूमोनिक भी है पीजी एमडी समथिंग। ये क्या है, ये देखो यहाँ पे स्पर्स हेयर, स्पर्स हेयर मतलब हेयर बहुत स्पर्स है, डेंसिटी बहुत कम है, स्पर्स हेयर। यहाँ पे देखो ओलिगोडेंशिया, ओलिगोडेंशिया मतलब क्या होता है, लेस नंबर ऑफ टीथ, ठीक है, ये कहाँ पे पाया जाता है, ऐसे कंडीशन, एनीवन कैन टेल, आई थिंक यू वोंट बी एबल टू टेल, लेट मी टेल, इट इज नोन एज एक्टोडर्मल डिस्प्लेशिया, ओके। एक्टोडर्मल डिस्प्लेशिया इज अ ग्रुप ऑफ कंडीशन इन विच देयर इज एबनॉर्मल डेवलपमेंट ऑफ द स्किन, हेयर, नेल्स, टीथ और स्वेट ग्लैंड्स, ओके। यहाँ पे क्या क्या दिखाई देता है, एबनॉर्मल नेल्स, क्लेफ्ट लिप भी होता है, मिसिंग टीथ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको एक रेडियोग्राफ दे देगा, ठीक है, और उसमें दिखाएगा कि एक भी दांत नहीं है पेशेंट का, इडेंचुलस है, और बोलेगा 10 साल का है, 12 साल का है, 15 साल का है, तो यू हैव टू आइडेंटिफाई, तो देन वी हैव टू आइडेंटिफाई। और यहाँ पे बताएगा, ये भी बताएगा थिन स्पर्स हेयर, ओके, ये तो पक्का बताएगा ही आपको, थिन स्पर्स हेयर, देन यू हैव टू आइडेंटिफाई दैट दैट इज एक्टोडर्मल डिस्प्लेशिया, ओके। नेक्स्ट, ये कौन सा क्लासिफिकेशन है, या क्लेफ्ट पैलेट और क्लेफ्ट लिप का एक क्लासिफिकेशन है, इसको बोलते हैं व्यूज क्लासिफिकेशन, ओके, व्यूज क्लासिफिकेशन। तो व्यूज क्लासिफिकेशन में क्या होता है, ग्रुप वन या ए, ठीक है, इसमें डिफेक्ट ऑफ द सॉफ्ट पैलेट ओनली, देखो यहाँ पे दिस इज द डिफेक्ट, ओके, ये सॉफ्ट पैलेट में है सिर्फ, ठीक है, तो ये ग्रुप वन है, ठीक है, ये ग्रुप टू है, डिफेक्ट्स इन्वॉल्विंग द हार्ड पैलेट एंड सॉफ्ट पैलेट एक्सटेंडिंग नॉट further than incisive foramen, तो ये soft palate भी है और hard palate भी है, incisive foramen को cross नहीं करता है, तो ये group 2 है, ठीक है,
Group 3, complete unilateral cleft extending from the soft palate to the alveolus, usually involving the lip. देखो soft palate एकदम alveolus तक आ गया है और lip को भी include कर दिया है, तो this is your views classification 3. और group 4 है bilateral. देखो bilateral है, it resembles group 3 but it is bilateral. तो ये group 3 को resemble करता है but this is bilateral. ठीक है, तो दिस इज व्यूज क्लासिफिकेशन. ये पिक्चर भी दे सकता है आपको, ये पिक्चर भी दे सकता है. देखो ये सॉफ्ट पैलेट है, सॉफ्ट पैलेट. ठीक है, ये सॉफ्ट पैलेट प्लस सॉफ्ट प्लस हार्ड. ठीक है, ये यूनिलेटरल पकड़ लिया, देन ये बायलेटरल. ठीक है, दिस इज व्यूज क्लासिफिकेशन. ये क्या है, ये एक एचआईवी पेशेंट है, एचआईवी एड्स का पेशेंट है, इसमें एक ट्यूमर हो गया, इसको क्या बोलते हैं. आपको देगा, हिंट देगा कि एचआईवी पेशेंट है, एड्स हुआ है उसको. तो क्या है, ये पर्पल कलर है, रेड भी हो सकता है. सम सार्कोमा, एनीवन कैन रिमेंबर, कापोसिस सार्कोमा. कापोसिस सार्कोमा, कापोसिस सार्कोमा, वेरी गुड, कापोसिस सार्कोमा. ठीक है, ये कापोसिस सार्कोमा है. इज ए टाइप ऑफ कैंसर दैट कैन फॉर्म मासेस इन द स्किन, लिम्फ नोड्स, माउथ, अदर ऑर्गन. तो ये एचआईवी और एड्स पेशेंट में जनरली पाया जाता है. ऐसे भी पाया जा सकता है पर एच आई वी इम्यूनो कॉम्पिटेंट, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स में ज्यादातर पाया जाता है. ओके, दिस इज हैंड फुट एंड माउथ डिजीज. ओके, एंटेरोवायरस कोक्सकी वायरस के कारण होता है, कोक्सकी वायरस के कारण होता है. ठीक है, दिस इज हैंड फुट एंड माउथ डिजीज. यहाँ पे क्या होता है, दिस कंडीशन इज स्प्रेड बाय डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद सलाइवा, और तो ये कॉन्टेजियस है. ठीक है, सिम्टम्स इंक्लूड फीवर, सोर थ्रोट, फीलिंग अनवेल, इरिटेबिलिटी एंड लॉस ऑफ एपेटाइट. द वायरस यूजली क्लियर अप ऑन इट्स ओन विद इन 10 डेज. तो 10 डेज में अपने आप ठीक हो जाता है. पेन मेडिकेशन में हेल्प टू रिलीव सिम्टम्स. तो पेन, इसका पेन जो होता है, पेन के लिए हम सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं. जैसे कोरोना वायरस होता है तो हम लोग सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं ना, तो इसका भी वैसे सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं, 10 दिन के बाद अपने आप खत्म हो जाता है. तो ये हैंड फुट एंड माउथ डिजीज का सिम्टम्स है, रनिंग नोज, सोर थ्रोट, लॉस ऑफ एपेटाइट, पेनफुल सोर्स. ओके, फीवर भी होता है. ठीक है, तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट हम देते हैं. ओके, ये तो मैंने ऑलरेडी दे दिया है. ये फ्यूजन है और ये जेमिनेशन है. ठीक है, तो ये याद रखना, खुद से पढ़ लेना, इसका फोटो याद रखना. ठीक है, ये फ्यूजन है और ये जेमिनेशन है. यहाँ पे एक क्राउन है और दो क्राउन है, टू क्राउन वन रूट. ठीक है, तो ये जेमिनेशन हो गया. और यहाँ पे एक क्राउन सेपरेटेड बाय मिडलाइन, पर दो रूट होता है, तो फ्यूजन है. ठीक है, तो ये भी फ्यूजन है. ठीक है, ये फ्यूजन है. रेडियोग्राफ लेने से भी और अच्छे से पता चलेगा कि फ्यूजन है कि जेमिनेशन है. बाहर से आपको पता नहीं चल सकता है, पर रेडियोग्राफ लेने के बाद पता चल जाएगा कि ये फ्यूजन है कि जेमिनेशन है. ये क्या है, सर्जे वेबर सिंड्रोम. ओके, सर्जे वेबर सिंड्रोम, इसको कौन सा स्टेन बोलते हैं, यूनिलेटरल स्टेन होता है. पढ़ा है किसी ने, ये इसको बोलते हैं पोर्ट वाइन स्टेन. ओके, पोर्ट वाइन स्टेन. ठीक है, ये बच्चा का भी है, देखो इस तरफ. ठीक है, दिस इज नोन एज पोर्ट वाइन स्टेन. और इसका और एक नाम क्या है, स्टार्जे वेबर सिंड्रोम का, एनसेफालो ट्राइजेमिनल हेमंजियोमेटोसिस. तो इसके बारे में ज्यादा जानना है तो एक वीडियो है मेरा, मेडिसिन सेक्शन में, मेडिसिन या न्यूरोलॉजी सेक्शन में आपको मिल जाएगा यूट्यूब में. आई हैव मेड ए वीडियो ऑन स्टार्जे वेबर सिंड्रोम सेपरेटली. ठीक है, तो इज ए न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर मार्क बाय डिस्टिंक्टिव पोर्ट वाइन स्टेन. ये पोर्ट वाइन स्टेन होता है. ठीक है, द स्टेन इज ए बर्थमार्क कॉज्ड बाय, बर्थमार्क होता है कॉज्ड बाय ओवरबर्डन ऑफ कैपिलरीज नियर द सरफेस ऑफ द स्किन. तो ओवर अबंडेंस ऑफ कैपिलरीज. ओके, नियर द सरफेस ऑफ स्किन, तो उसके कारण होता है. ठीक है, तो इसको पोर्ट वाइन स्टेन बोलते हैं. पोर्ट वाइन, वाइन की तरह कलर है ना, तो इसको पोर्ट वाइन स्टेन बोलते हैं. तो दिस इज द सेम थिंग, स्टार्जे वेबर सिंड्रोम. देखो ये पोर्ट वाइन स्टेन. ओके, इसको क्या बोलेंगे, एनीवन गेस कर सकते हो कुछ? एमेलोब्लास्टोमा. एमेलोब्लास्टोमा नहीं है, एमेलोब्लास्टोमा. दिस इज लिम्फांजियोमा. ओके, एमेलोब्लास्टोमा डायग्नोस करने के लिए आपको एक्सरे देखना पड़ेगा. ठीक है, उसमें हनीकॉम्ब और क्या क्या होता है ना,
I forgot honeycomb और क्या था? Eggshell soap bubble appearance, वो सब देखना पड़ेगा. ये lymphangioma है, ठीक है? Is a swelling of mass that occurs mainly in the head, neck and mouth. Head, neck और mouth में होता है, ठीक है? Lymphangioma are the result of congenital condition and are usually apparent at birth or at least by the time a person is 2 years old. Okay? तो 2 साल की उम्र में ये दिखाई दे सकता है, ठीक है? तो lymphangioma के साथ कुछ कुछ सिंड्रोम दिखाई देता है, वो है Noonan syndrome. Noonan syndrome we will talk when we discuss syndrome. एक क्लास लेंगे अलग से on all the syndrome, ठीक है? एक मैंने प्रेजेंटेशन बनाया है on all the syndromes in oral pathology and oral medicine. ऑलरेडी 2-3 वीडियो मैंने अपलोड भी किया है, बट स्टिल मोर मेनी आर लेफ्ट. तो उस पर एक दिन क्लास लेंगे हम ऑल द सिंड्रोम्स के ऊपर, ठीक है? तो Noonan सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम और डाउन सिंड्रोम के साथ भी पाया जा सकता है ये, ठीक है? व्हाट इज दिस? वेरी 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 इजी. एंगुलर सेलाइटिस, इन्फ्लेमेशन एंड स्मॉल क्रैक्स इन वन और बोथ corners of the mouth wearing denture, ठीक है? और ये कब होता है? जब vertical dimension कम हो जाता है. denture wearer में vertical dimension कम हो जाता है तो भी ये angular cheilitis होता है, ठीक है? This is क्या है ये? maggot. maggot, yes, maggot, maggot, very good, maggot. इसको miasis बोलते हैं, ठीक है? ये पैरासाइटिक इन्फेक्शन है जिसमें ये सब लार्वा जमा हो जाता है ना. मायोसिस इज द पैरासाइटिक इन्फेस्टेशन ऑफ द बॉडी ऑफ ए लाइव एनिमल बाय फ्लाई लार्वा मैगोट्स व्हिच ग्रो इनसाइड द होस्ट वेल. ये मैगोट सब ग्रो कर लेता है यहाँ पे. तो इसको कैसे ट्रीटमेंट करते हैं? ये मैगोट्स को एक एक करके निकालते हैं, ठीक है, एक स्पेचुला से. व्हाट इज दिस? एक लाइन है यहाँ पे, ये दोनों नहीं, लिपोप्लेकिया नहीं है, लाइन है ये. नहीं, लाइकेन प्लानस में तो वो होता है ना, ऐसे होता है ना, विचित्रा इज फाउंड इन लाइकेन प्लानस. इसको लिनिया अल्बा बोलते हैं. लिनिया अल्बा नाम सुना है? यस सर. यस सर. लिनिया अल्बा शोज अप ए हॉरिजॉन्टल व्हाइट लाइन. देखो ये हॉरिजॉन्टल व्हाइट लाइन है कि नहीं, हॉरिजॉन्टल व्हाइट लाइन, ठीक है? ये ट्रॉमा के कारण होता है, ट्रॉमा, ऑक्लूजल ट्रॉमा. ये ऊपर का और नीचे का दांत, ये चीक में चीक बाइटिंग के कारण भी हो सकता है, ठीक है? तो डेंचर के कारण भी हो सकता है, ऑर्थोडोंटिक अप्लायंस के बारे में भी हो सकता है. ये खुद पढ़ लेना आप, दिस इज नॉट सो डिफिकल्ट, ठीक है? ये नाम याद रखना, लिनिया अल्बा, ठीक है? हाँ, तो क्या है ये बोल रहे थे आप लोग? क्या है ये? बाइफिड टंग. बाइफिड टंग, यस, वेरी गुड. बाइफिड टंग, ओके, बाइफिड टंग, ठीक है? बाइफिड, देखो ऐसे है ना, बाइफिड दो भाग में भाग हो गया है ये, इसलिए बाइफिड टंग बोलते हैं. बाइफिड और क्लेफ्ट टंग, इसको ग्लोसो फिसिस भी बोलते हैं, ठीक है? इज अ टंग विथ अ ग्रूव और स्प्लिट रनिंग लेंथवाइज अलोंग द टिप ऑफ द टंग, ओके, ठीक है? बाइफिड टंग ये जरूरी नहीं है, ठीक है? तो नेक्स्ट ये क्या है? ठीक है? तो ये कौन सा सिंड्रोम्स में पाया जाता है, बता सकता है कोई? एनीवन? मेघा पढ़ाई क्या है? ओरल पैथोलॉजी. ओरल पैथोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है, पीजी क्रैक करना है तो. मेलकर्सन रोजेंटल सिंड्रोम. हाँ, मेलकर्सन, मेलकर्सन रोजेंटल सिंड्रोम, ओके. और कुछ बता सकते हो? डाउन सिंड्रोम. हाँ, डाउन सिंड्रोम, यस, वेरी गुड. तो ये दिखाई देता है मेलकर्सन रोजेंथल सिंड्रोम में, फिर डाउन सिंड्रोम में, और बेनाइन माइग्रेटरी ग्लोसाइटिस. इसका और एक नाम क्या है बेनाइन माइग्रेटरी ग्लोसाइटिस का? जियोग्राफिक टंग. जियोग्राफिक टंग, जियोग्राफिक टंग, ओके. तो ये तीनों में हमको फिजर टंग दिखाई दे सकता है. फिजर क्यों बोलते हैं? देखो फिजर्स है ना यहाँ पे, ये सब फिजर्स है ना, ठीक है? क्रैक्स जैसा है, इसको फिजर टंग बोलते हैं, ठीक है? दिस इज जेमिनेशन, दिस इज फ्यूजन और कॉन्क्रीसेंस, ओके. फ्यूजन तो ऑलरेडी, फ्यूजन ऑलरेडी बताया है, दो रूट होता है, ठीक है? फिर जेमिनेशन में एक रूट होता है. कॉन्क्रीसन में क्या होता है? कॉन्क्रीसेंस, ये देखो, जो रूट होता है इज अ कंडीशन ऑफ टीथ वेयर द सीमेंटम
ओवरलाइंग द रूट ऑफ एटलीस्ट टू टीथ ज्वाइन टूगेदर. ओके, तो सीमेंटम ज्वाइन हो जाता है देखो. और कहाँ पे पाया जाता है? अपर सेकेंड एंड थर्ड मोलर. तो ये देखो अपर सेकेंड और थर्ड मोलर ही लग रहा है ना, ऊपर में है ये देखो, थर्ड मोलर का शेप है ये, और इसका रूट फॉर्म भी थर्ड मोलर जैसा है. कोई एक मॉर्फोलॉजी नहीं है कि एक रूट है, तीन रूट है, दो रूट है. तो ये दिस इज योर कॉन्क्रीशंस. ओके, ये क्या है? ये क्या है? एनामेल पर्ल. एनामेल पर्ल, यस, एनामेल पर्ल, वेरी गुड. एनामेल पर्ल क्या होता है? इज अ कंडीशन ऑफ चीट वेयर एनामेल इज फाउंड इन लोकेशन वेयर एनामेल इज नॉट सपोज टू बी. देखो यहाँ पे एनामेल मिलने का कोई बात है क्या हमको? इज इट नॉर्मल टू फाइंड एनामेल हियर? इट्स नॉट नॉर्मल टू फाइंड एनामेल. सो व्हेन वी फाइंड एनामेल समवेयर व्हेन वी डोंट एक्सपेक्ट टू फाइंड. ओके, ये फर्केशन एरिया है. फर्केशन एरिया में वी डोंट एक्सपेक्ट टू फाइंड एनामेल. सो व्हेन वी फाइंड एनामेल दैट इज नोन एज एनामेल पर्ल. ओके, ये क्या है? इरप्शन हेमाटोमा भी बोलते हैं इसको. इज ए ब्लूइश स्वेलिंग दैट ऑक्वर्स ऑन द सॉफ्ट टिश्यू ओवर एन इरप्टिंग टूथ. इट इज यूजली फाउंड इन चिल्ड्रेन. द फ्लूइड इन सिस्ट इज समटाइम क्लियर क्रिएटिंग ए पेल कलर. मैनेजमेंट क्या है? Cyst tooth may be drained with its fluid to allow the tooth to erupt, although most of them burst spontaneously. तो ये खुद से भी burst हो जाता है, पर over conscious अगर parents हो या children हो कि नहीं ये मेरे को क्या हो गया, इसका treatment करो, cancer हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो then you can, what you do, you can drain it, okay? और ये pus को निकाल सकते हो. pus नहीं, जो fluid है उसको निकाल सकते हो, ठीक है? मेरा एक patient था, तो he was so afraid ना, उसको tonsillitis हो गई. एक्चुअली उसको lichen planus हुआ था. तो आई टोल्ड हिम दैट lichen planus का जो क्या बोलते हैं, जो चेंजिंग इन टू कैंसरस कंडीशन, उसका परसेंटेज बहुत कम होता है. ऑल्दो वी स्टडी इट इन प्री कैंसरस लेशन और कंडीशन, बट उसका जो ट्रांसफॉर्मेशन इन टू कैंसर इज वेरी लेस. उसको क्या हुआ, रात को tonsillitis हो गया, ठीक है? तो उसको कुछ वो स्पॉट हो गया tonsils में. तो वो मेरे को फोटो भेजता है रात को और बोलता है क्या हुआ है डॉक्टर, ये बताओ, जल्दी बताओ, कैंसर तो नहीं हो गया मेरे को. मैं बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब एंटीबायोटिक लो और कल सुबह आके मुझसे मिलो. बोलता है कि अगर कल सुबह तक ये बड़ा हो गया तो मैं क्या करूँगा. तो देर आर सम पेशेंट लाइक दैट ना, कि हाइपर होते हैं, तो दे आर लाइक, तो उनको अगर आप बोलोगे नहीं अपने आप ठीक हो जाएगा, नहीं नहीं मानेंगे, आपको दवा लिखना ही पड़ेगा. तो देर आर सम पेशेंट लाइक दैट ना, तो उनको क्या कर सकते हो, अगर ये आप बोलते हो कि नॉर्मली ठीक हो जाएगा ये इरप्शन के बाद, नहीं मानते, देन यू कैन डू द इंसिशन एंड गिव, फ्लूइड को निकाल सकते हो आप, ठीक है? दिस इज व्हाट, वेरी सिंपल. डेंटिजेरसिस ये एक अनइरप्टेड टूथ है, ठीक है? अनइरप्टेड टूथ के साथ में एक सिस्ट हो गया जब, ठीक है, तो इसको डेंटिजेरस बोलते हैं. मोस्ट ऑफ द टाइम इट इज डीलिंग विथ क्या, थर्ड मोलर के साथ, मैंडिबुलर थर्ड मोलर के साथ ये होता है, ठीक है? तो दिस इज डेंटिजेरस सिस्ट, आल्सो नोन एज फोलिकुलर सिस्ट. इसको फोलिकुलर सिस्ट भी बोलते हैं हम, ठीक है? इज एन एपिथेलियल लाइन डेवलपमेंट सिस्ट फॉर्म बाय एक्युमुलेशन ऑफ फ्लूइड बिटवीन द रिड्यूस. ये जरूरी नहीं है, अब याद रखो कि ये डेंटिजेरस सिस्ट है, ठीक है? ये क्या है, ये दांत जैसा दिख रहा है ना, आर दे सुपर न्यूमररी टीथ? दे आर नॉट सुपर न्यूमररी टीथ, बट दे लुक लाइक सुपर न्यूमररी टीथ. हाँ, ओडोन्टोम, ओडोन्टोमा. कौन सा ओडोन्टोमा, कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स? कंपाउंड. कंपाउंड, हाँ, कंपाउंड होता है. एंटीरियर मैक्सिला में कंपाउंड होता है और पोस्टीरियर मैक्सिला में और पोस्टीरियर दांतों में कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है? कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स पोस्टीरियर में होता है और कंपाउंड इंटीरियर में होता है. तो ये कंपाउंड ओडोन्टोमा है, ठीक है? ये तो ऑलरेडी बता दिया मैंने, इसको क्लेडियोक्रेनियल डिसोस्टोसिस बोलते हैं. देखो ये शोल्डर एब्सेंस ऑफ क्लेविकल बोलते हैं इसको ना, क्लेडोक्रेनियल, क्लेडो मतलब क्लेविकल, तो एब्सेंस ऑफ क्लेविकल होता है इसमें. और ये मिडलाइन तक ला सकता है, ये जो है ना, यू विल सी अदर पिक्चर्स इन द नेट इफ यू सर्च, ये यहाँ तक ला सकता है. तो इसको क्लेडियोक्रेनियल
डिस्प्लेशिया बोलते हैं, ठीक है, या डिसोस्टोसिस भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, जो दांतों में क्या दिखाई देता है, दांतों में हम देखते हैं सुपर न्यूमर, ये देखो मिडलाइन तक ला लिया है ना, दांतों में हम देखते हैं सुपर न्यूमररी पिट। ऑन रिव्यू ऑफ डेंटल रेडियोग्राफ द मोस्ट ड्रामेटिक फाइंड इज द प्रेजेंस ऑफ न्यूमरस अनइरप्टेड परमानेंट एंड सुपर न्यूमररी टीथ। ये सबसे इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको पिक्चर देगा, इसका पिक्चर देगा और साथ में सुपर न्यूमररी टीथ और अनइरप्टेड टीथ का पिक्चर देगा। देन यू हैव टू आइडेंटिफाई दैट इस इज क्लेडियोक्रेनियल डिसोस्टोसिस। ओके, ये क्या है, ये तो वो लिखा ही है यार, फिर भी बताओ। चेरुबिज्म, चेरुबिज्म, तो इसको चेरुबिज्म वर्ड आता है चेरुब से। ओके, चेरुब क्या है, दिस इज एन एंजल जो ऑफ, हाँ, एंजल ऑफ, एंजल ऑफ क्या है, हेवन, हाँ, एंजल ऑफ हेवन। तो अब्राहम, अब्राहमिक रिलीजन में आई डिड सम रिसर्च ऑन चेरुब ना, मुझे पता नहीं था एक्चुअली ये क्या है, आई डिड सम रिसर्च, नेट में ढूंढा तो मिला ये। चेरुब इज वन ऑफ द अनअर्थली बींग्स हु डायरेक्टली अटेंड टू गॉड अकॉर्डिंग टू अब्राहमिक रिलीजन, ठीक है। तो चेरुब, चेरुब इसका इसमें क्या होता है, चेरुब लाइक फेस देखो, और यहाँ पे चब्बी, चब्बी फेस, इसको चब्बी फेस, चब्बी चीक्स, ठीक है। तो चीक्स देखो बहुत फुला हुआ रहता है, और आइज देखो ऊपर की तरफ होता है, तो इसको आइज रेज टू हेवन बोलते हैं, ठीक है। तो आइज रेज टू हेवन एंड चेरुब लाइक फेस, तो ये इसको चेरुबिज्म बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, चेरुब मैंने बता दिया, ये बेल्स पाल्सी है, बेल्स पाल्सी पता है ना आपको, कौन सा नर्व, कौन सा नर्व, ट्राइजेमिनल कैसे हुआ यार बेल्स पाल्सी, फेशियल नर्व। ओके, ये अपर मोटर न्यूरॉन लेशन है या लोअर मोटर है, लोअर मोटर न्यूरॉन, हाँ, लोअर मोटर न्यूरॉन लेशन। ओके, तो बेल्स पाल्सी का सिम्टम्स क्या है, ब्लिंक रिफ्लेक्स, नॉर्मल एयर एक, लैक्रिमेशन, लॉस ऑफ टेस्ट, सडन ऑनसेट। आई थिंक यू नो फ्रॉम फर्स्ट ईयर, जब फेशियल नर्व पढ़ा था तब पढ़ा होगा फेशियल पाल्सी। ओके, तो यू प्लीज रिमेम्बर फ्रॉम दैट। ओके, दिस इज स्क्लेरोडर्मा। ओके, स्क्लेरोडर्मा क्या है, कॉज्ड बाय एक्सेसिव कोलाजन प्रोडक्शन दैट लीड्स टू थिकनिंग एंड टाइटनिंग ऑफ स्किन। देखो क्या होता है, टाइटनिंग ऑफ स्किन, ठीक है, एक्सेसिव कोलाजन फॉर्मेशन के कारण, कोलाजन प्रोडक्शन के कारण टाइट हो जाता है स्किन, जो है बहुत टाइट हो जाता है। कैन ऑल्सो इफेक्ट इंटरनल ऑर्गेन इंक्लूडिंग लंग, जीआई ट्रैक, हार्ट एंड किडनीज। रेनॉन फेनोमेनन इज अ कॉमन अर्ली सिम्टम, नो क्योर बट डिफाइन मेडिकेशन कैन ट्रीट सिम्टम। तो ये देखो स्क्लेरोडर्मा है, ठीक है, एक्सेसिव टाइटनिंग, टाइटनिंग हुआ है कि नहीं दिखाई दे रहा है ना, टाइटनिंग ऑफ स्किन, ओके, ड्यू टू एक्सेसिव प्रोडक्शन ऑफ कोलाजन, ठीक है। तो दिस इज नोन एज स्क्लेरोडर्मा, ठीक है। तो वी फिनिश आवर क्लास हियर, यहाँ तक ही है। आई होप आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा एंड यू हैव फाउंड इट बेनिफिशियल।